जय श्री राम सभी लोगों को। मेरा गाड़ी लोड हो चुका है। आज मेरा माल सरकारी बिल्डिंग में जाने वाला है, जो गवर्नमेंट के द्वारा बिल्डिंग बनाया जा रहा है, उसका नज़ारा दिखाता हूँ। सिग्नल पे रुका था भाई, 6:30 बज चुका है, फिर भी गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रहा है। 45 डिग्री टेम्परेचर अभी भी है। साइड पे आया था, इसका नज़ारा कुछ इस तरह से दिख सकते हैं। जो भी आप टावर देखेंगे यहाँ पे, जो भी बिल्डिंग, वो सभी सरकारी है भाई। 1 BH का है। ये मसाला मिलाने वाला मशीन है, जो इसी के कारण बड़ी बड़ी बिल्डिंगों बहुत ही फास्ट हो जाती है। ये मेरा ड्रम उतर चुका है टेम्पा पर से, इसी को मैं डालने के लिए आया था, आपको इस सब का नज़ारा दिखाया। ऊपर का फ्लैट दिखाने के लिए अगली वीडियो में बने रहिएगा। जय श्री राम।